तो गाइस ये जो कंप्लीट पीसी बिल्ड है अंडर 55,000 रुपीज का कंप्लीट पीसी बिल्ड है। तो सामान भी है इसमें उन्होंने क्या क्या भी कंपोनेंट्स यूज किए? इसमें हमने सबसे पहले यूज किया Ryzen 5 5600, ये 6 कोर 12 थ्रेड्स का प्रोसेसर है, ये आपको 13,300 का। देन SSD के लिए हमने यूज किया Crucial P3 500 GB या 2450 का। देन रैम हमने XPG D30 यूज किया 1650 ईच। देन ग्राफिक्स कार्ड हमने यूज किया Asus RX 6600, ये 8 GB का आपका GPU, ये आपको 21200 का। PSU हमने यूज किया NZXT C550 ब्रॉन्ज, ये 3800 रुपीज का। मदरबोर्ड हमने यूज किया MSI B450 Pro Vidis Max, ये 6550 रुपीज का। कैबिनेट हमने यूज किया Antec NX292 White, ये 3490 रुपीज ऑन इंक्लूसिव टैक्सेस का। और ये कंप्लीट पीसी बिल्ड आपको 4200 में ऑल इंक्लूसिव टैक्सेस मिल जाएगा। ओके गाइस, तो अगर आपको एक कंप्लीट पीसी बिल्ड बाय करना रहेगा आप कंप्यूटर सॉल्यूशंस रांची को जरूर कांटेक्ट कर सकते हो।